दोस्तों ये है हमारा जेब्रॉनिक्स का प्रीमियम गेमिंग कीबोर्ड। इसको मैंने अमेज़ॉन से मंगाया था, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए इसको अनबॉक्स करके देख लेते हैं। देखिए इसका ओवरऑल फ्रंट लुक ऐसा है और जब इसको हम पलटेंगे तो यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में बताया गया है, जैसे USB इंटरफेस, मल्टी कलर, डेडिकेटेड मल्टीमीडिया की, और भी इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। चलिए इसको पलट के हम बता देते हैं। देखिए यहाँ पे इस कीबोर्ड के फीचर्स के बारे में बताया गया है और इस कीबोर्ड का एक सॉफ्टवेयर है, उसको इंस्टॉल कैसे करें और उसका इस्तेमाल कैसे करें वो भी इस वीडियो में हम आपको बता देंगे। ये है उस सॉफ्टवेयर का इंस्टॉल करने का स्टेप। दोस्तों बातें तो बहुत हो गई, अब इसका अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। ये है हमारा कीबोर्ड और बाकी आपको इस डिब्बे में कुछ नहीं दिखेगा। इस डिब्बे को कर लेते हैं साइड। जो ये पोर्शन आपको दिख रहा होगा यहाँ से यहाँ तक, ये सब आपको एक नॉर्मल कीबोर्ड में मिल जाते हैं, पर लेकिन जो ये पोर्शन है यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रास बटन दिए गए हैं और यहाँ पे G1, G2, G3 और G4 और G5 ये बटन दिए गए हैं। जो ये G1, G2, G3 बटन दिए गए हैं ये डेडिकेटेड मल्टीमीडियाज की हैं। जो ये आप G1, G2, G3, G4 और G5 देख रहे हैं, इसको आप अपने मन मुताबिक कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और जो ये आप M1, M2, M3 देख रहे हैं ये मेम्ब्रेन बटन है और बाकी बटन आपको जैसे कि ये म्यूट बटन, प्ले, पाउज ये सब मिल जाएगा, म्यूज़िक बटन ये सब आपको मिल जाएंगे। और ये दो जो आप बटन देख रहे हैं, एक लाइट ऑन ऑफ करने का बटन है और दूसरा लाइट चेंज करने का बटन है। दोस्तों इस कीबोर्ड का वेट 910 ग्राम है और इसमें टोटल नंबर ऑफ कीज़ 120 हैं और इसका जो केबल का लेंथ है वो 1.8 मीटर है। चलिए हम आपको केबल की क्वालिटी के बारे में दिखा देते हैं। जैसे ये देखिए, इसकी केबल की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और इसमें गोल्ड प्लेटेड USB का इस्तेमाल किया गया है। गोल्ड प्लेटेड का मतलब कि बहुत प्रीमियम क्वालिटी का है ये। दोस्तों इसी में विंडोज़ की इनेबल और डिसेबल का फंक्शन मिलता है। जैसे आप ये लॉक की देख रहे हैं और ये विंडोज़ की देख रहे हैं, जब इन दोनों को एक साथ दबाएंगे तो विंडोज़ की डिसेबल हो जाएगी। यह फंक्शन इसलिए दिया जाता है कि जैसे मान लीजिए आप गेमिंग कर रहे हैं और झटके से आपका हाथ विंडोज़ की पे पड़ गया, तो एक अच्छा खासा गेम चल रहा था और विंडोज़ की पे हाथ पड़ने के बाद वो गेम कट जाता है। तो इसी वजह से यह विंडोज़ की लॉकिंग सिस्टम दिया गया है। जब इसको आप इनेबल करेंगे तो यहाँ पे एक लाइट जलेगा, तब आपको पता चल जाएगा कि ये विंडोज़ की लॉक है। तो मैंने इसे कर लिया है अपने PC से कनेक्ट। तो चलिए इसके फीचर्स के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे लाइट दी गई है, यहाँ लाइट दी गई है, यहाँ लाइट दी गई है और इसमें 3 कलर मोड मिलते हैं। यहाँ ये जो बटन है जब इसको हम दबाएंगे तो इसका कलर चेंज होगा। देखिएगा 1, 2, 3, ये 3 कलर मोड आपको देखने को मिल जाते हैं इस कीबोर्ड में। इसी के साथ दोस्तों इसमें 3 लेवल ऑफ ब्राइटनेस आपको देखने को मिलते हैं। जब ये बटन आप दबाएंगे तो इसमें 3 लेवल ऑफ ब्राइटनेस देखने को मिलेगा। जैसे ये अभी पूरा बंद है, एक बार दबाए तो ये हल्का सा ब्राइटनेस हुआ इसका, दूसरे बार थोड़ा ज़्यादा और तीसरे बार सबसे ज़्यादा। फिर एक बार और दबाएंगे तो ये ब्रीथिंग मोड में चला जाएगा, पर लेकिन इसका ब्रीथिंग मोड बहुत ही स्लो है। और फिर एक बार और दबाएंगे तो ये बंद हो जाएगा। ये देखिए इसका अंधेरे वाला लुक।
अब इसका सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के बारे में बता देते हैं। अपना फेवरेट ब्राउज़र ओपन करिए और उस पर लिखिए Zebronics। तो ये आपको ऊपर देखने को मिलेगा zebronics.com, इस पर क्लिक करिए। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो सपोर्ट का बटन भी मिलेगा, वहाँ जाएंगे नीचे ड्राइवर डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा। जब उस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा और बगल में सर्च बटन देखने को मिलेगा। और फिर जब उस पर आप सर्च करेंगे मैग्नस तो कुछ ऐसा आपको आएगा और बगल में डाउनलोड का बटन आएगा। जब डाउनलोड पे आप क्लिक करेंगे तो यह आपका डाउनलोड होने लगेगा। एक बार ये डाउनलोड होते ही चलिए इसको ओपन कर लेते हैं और इंस्टॉल कर लेते हैं। देखिए कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि ये जिप फाइल है तो इसको आपको एक्सट्रैक्ट करने को चाहिए। तो नीचे आपको डेट लिखा होगा, देखिए अभी मैं करके बताता हूँ। इस पर आप राइट क्लिक करेंगे और इसमें लिख के आएगा एक्सट्रैक्ट टू अनदर फोल्डर या स्पेसिफिक फोल्डर। इस पर आप क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे। जब ओके कर देंगे तो यह फाइल आपका डाउनलोड हो जाएगा और एक्सट्रैक्ट भी हो जाएगा। चलिए अब इसको बंद कर लेते हैं, इसको भी बंद कर लेते हैं और चले जाते हैं माई कंप्यूटर या दिस पीसी में। और डाउनलोड पे जाने के बाद आपको ये कुछ ऐसा देखने को मिलेगा नीचे तीसरा नंबर वाला। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये है आपका सॉफ्टवेयर। जब इस पर आप डबल क्लिक करेंगे तो ये इंस्टॉल होने का प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी और यहाँ पे नेक्स्ट करते करते जाइए आप, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। और यहाँ पे क्रिएट डेस्कटॉप पे यहाँ टिक कर लीजिए, फिर नेक्स्ट कर लीजिए। फिर आपका ये सॉफ्टवेयर हो लगा डाउनलोड होने और ये डाउनलोड हो गया। चलिए अब हम इसको ओपन कर देते हैं। चलिए दोस्तों अब ऐप को ओपन कर लेते हैं। देखिए ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलता है और ये G1 G2 G3 जो ये मैक्रो की फंक्शन है इसको आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। जैसे इसमें देखिए वॉल्यूम प्लस, वॉल्यूम डाउन और सर्च बटन, प्ले, पाउज, सब इसमें फंक्शन दिए गए हैं। अगर आप इसको सेलेक्ट करके अप्लाई पे क्लिक करते हैं तो वह स्पेसिफिक की आपका वो काम करेगी जो आप करवाना चाहेंगे। जैसे कि देखिए G1 G2 G3 G4 सब में वही एक तरह का फंक्शन है। आते हैं बैकलिट की पे, जिसमें हमने बताया था आपको 3 कलर मोड मिलते हैं, 1 कलर मोड, 2 कलर मोड, 3 कलर मोड। इसको आप अपने पीसी से भी कंट्रोल कर सकते हैं, जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे होंगे। और इसमें 3 लेवल ऑफ ब्राइटनेस मिलते हैं और एक ब्रीडिंग मोड मिलता है और एक ऑफ बटन मिलता है। आप रीसेट करना चाहते हैं इसको रीसेट भी कर सकते हैं। अप्लाई करना चाहते हैं तो ऊपर 2 बटन हैं, ओके और अप्लाई के, उस पर आप क्लिक करके उसको ओके और अप्लाई भी कर सकते हैं। तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा।